क्या बात कर रहे हो? हाँ उसी से चलती है। धरती के कुर्बानी दोगे उनकी रोजी रोटी खराब कर। रोजी रोटी सब एक तरफ है, जानवरों को कोई नहीं, जानवर होते हैं। लुक एट देयर साइड। डंडा आगे रखो जना। अब उतने जाइएगा। अच्छा सभी किनारे से हो जाओ। अभी कौन किसका नंबर है? हाँ वो दौड़ नहीं रह जाएगा। जगह जिन साहब और डेडी साहब तो बस साहब को इधर रखो और साइड में आ हो जाओ। जाओ इस तरफ। हाँ छोड़ दो दोनों को, हैं? हमारा काम तो हो गया, इन दोनों को छोड़ आगे हो जाओ। नहीं तो अपन दूसरी